नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको एक ऐसी औषधि के बारे में बताएंगे जो केवल 3.5 रुपये की है और जिससे आप कर पाएंगे अपनी कमज़ोर इम्यूनिटी को ठीक, लगातार बुखार को ठीक, सर्दी जुकाम खांसी को जड़ से गायब। लेकिन दोस्तों, उससे पहले हम आपसे गुजारिश करेंगे कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि सेहत संबंधित और जानकारी हम आप तक पहुंचा पाएँ। तो आइए दोस्तों, जानते हैं किस प्रकार किया जा सकता है इन बीमारियों का सफाया। सबसे पहली चीज़ दोस्तों, आजकल लोगों की रोग प्रतिरोधक इतनी कमज़ोर हो गई है कि कोई भी छोटा मोटा बुखार ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेता और एंटीबायोटिक के नियमित इस्तेमाल से यह भी अपना असर नहीं दिखाती, उल्टा बीमारी को और बढ़ाने का काम करती है। ऐसे में आप अपने परिवार को आयुर्वेदिक के माध्यम से बिल्कुल स्वस्थ रख सकते हैं। ऐसे में दोस्तों, हम आज आपके लिए एक ऐसी चीज़ लाए हैं जिसका नाम अमृत रस है। यह एक आयुर्वेदिक सप्लीमेंट बनाया गया है जिसके नियमित सिर्फ 1 चम्मच सेवन करने से आपकी इम्यूनिटी इतनी स्ट्रांग हो जाएगी कि आप किसी भी रोग से आसानी से लड़ सकेंगे। तो दोस्तों, आइए जान लेते हैं अमृत रस के फ़ायदे। अमृत रस 3 चीज़ों से मिलकर बना है जिसमें तुलसी, गिलोय और पपीता है। यह सभी चीज़ें रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने और शरीर में बीमारी से लड़ते हुए कम हो रहे प्लेटलेट्स को तुरंत बढ़ाने का काम करते हैं। अमृत रस से डेंगू बुखार जैसी अनेक जानलेवा बीमारियों से बचाया जा चुका है। रेगुलर इस्तेमाल के लिए इसको रोजाना 1 चम्मच सुबह खाली पेट 1 गिलास गर्म पानी में मिलाकर पी सकते हैं। इसमें आप आधा नींबू भी निचोड़ कर पिएं, इससे काफ़ी इम्यूनिटी भी स्ट्रांग होगी। दोस्तों, स्वस्थ व्यक्ति को इसका 1 चम्मच और बच्चों को आधा चम्मच सुबह 1 गिलास गर्म पानी में मिलाकर पीना चाहिए। बीमारी में 8 साल से कम आयु के बच्चों को इसका 1 चम्मच पानी में मिलाकर 3 बार दीजिए। अगर इसको लेने से बीमार व्यक्ति को उल्टी हो तो इसमें शहद भी मिला सकते हैं। जब भी यह दें तो भोजन और इसके बीच में 1 घंटे का गैप होना चाहिए। दोस्तों, 8 साल से बड़ी आयु के लोगों को इसके 2 से 3 चम्मच 15 ml गिलास गर्म पानी के साथ दीजिए। तो दोस्तों, चलिए मिलते हैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो, इसको आगे ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।